तो नमस्कार, मैं अशोक कुमार प्रजापति आपके सामने आज ही एक बहुत ही बेहतरीन ब्रांड्स और प्रोडक्ट के बारे में बताने जा रहा हूं। उसको आप ध्यान से देखिएगा, जिसका नाम है कॉफनिल। एलिमेंट्स ब्रांड का कॉफनिल है। कफ रिलीफ फार्मूला, कफ सिरप नहीं है, ध्यान दीजिएगा। और हर तरह की इस जो खांसी में काम आने वाला प्रोडक्ट है। और इसको जो है भारत सरकार के आयुष प्रीमियम क्वालिटी से सर्टिफाइड किया जा चुका है। और इतना ही नहीं है, बेस्ट हेल्थ केयर ब्रांड से इकोनॉमिक टाइम्स ऑफ इंडिया के द्वारा एलिमेंट्स ब्रांड को भी सम्मानित किया जा चुका है। ठीक है, तो इसका जो क्वालिटी की मैं बात करूं, इसके जो कंटेंट्स की मैं बात करूं, तो इसमें अंदर वसाका, कुलंजन, एस्टी मधु, तुलसी और बनाफसा, इस तरीके से 9 जो है बेहतरीन हर्ब्स को डाल करके बनाया गया है। और साथ साथ में ये हर तरह की खांसी में काम आने वाला है, जैसा मैंने आपको बताया है। सूखी खांसी, गीली खांसी और एलर्जी खांसी, साथ साथ में डायबिटीज़ पेशेंट को भी जो खांसी आती है उसके लिए आपको अलग से शुगर फ्री कफ सिरप देने की ज़रूरत नहीं है। इसके लिए आप कफनिल भी आप दे सकते हो, बिकॉज ऑफ कि इसका जो है हनी बेस्ड है। तो बहुत ही बेहतरीन ब्रांड है ये एलिमेंट्स का जो कफनिल। इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं, बड़ों में, बच्चों में, सब में इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसको मैं बोलूँगा कि आप अपने घर में इसको रखिए हमेशा के लिए। खांसी कभी भी आ सकती है, किसी को भी आ सकती है। तो दोस्तों, इन्हीं जो है जानकारी के साथ में जय हिंद, जय भारत।